एक दिन तोते ने तोती की चुम्मी ले ली। मालिक ने सजा के तौर पे तोते की टिंड करा दी। कुछ दिन बाद मालिक के घर महफिल नात थी। मालिक ने तोते को वेलकम के लिए दरवाजे पे बैठा दिया। कुछ देर बाद मालिक ने देखा सब अंदर आ गए हैं, लेकिन गंजे आदमी बाहर हैं। मालिक ने तोते से कहा कि इन्हें क्यों नहीं अंदर आने दिया। तोता बोला, लेनिया चुमिया ते पढ़निया नाता न पुत्र न।